डेजी दिखा रहा हूँ मैं तो। डेजी कैसे देख रही है? नीचे बैठे नीचे दिखाई है। नहीं यही तो ठीक है। मैं फिर कैसे सब्जी लगाऊंगी इसमें? ये भी मैं कहीं इतना टमाटर नहीं लगा दे। सारी सब्जी लगाते हुए दिखाना है। कुछ दिखा दे, कुछ जब लग जाएंगे जब दिखा दी। खराब भी हो गई। मैं भी आ गई ब्लॉग में। पिन्नी में रखते हैं ना तो खराब हो तुझे काट दूंगा। बंद कर ले, अब सारी लग जाएगी।